क्या ज़कात का पैसा मस्जिद में लगाया जा सकता है? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिही वसहबिही व मन वाला, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नमस्सदक़ातु लिल फ़ुक़रा इवल मसाकीन والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم। سورة توبة آیت نمبر 60। اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے صدقہ واجبہ یعنی زکوٰۃ کے مصارف بیان کیے اور ان مصارف میں ایک مصرف فی سبیل اللہ ہے۔ فی سبیل اللہ کی تفسیر سلف صالحین کے نزدیک جہاد فی سبیل اللہ سے، اس کے اندر مسجد کی تعمیر نہیں آتی، لہذا مسجد اور مدرسے کی بلڈنگ زکوٰۃ کے پیسے سے نہیں بنائی جا سکتی۔ یہی راجے اور مفتقول ہے اہل علم اہل تحقیق کے نزدیک۔ اللہ عالم۔ کیا دونوں سجدوں کے درمیان انگلی کو حرکت دینا درست ہے؟ دونوں سجدوں کے درمیان نہیں، دونوں سجدوں کے درمیان انگلی کو حرکت دینا ثابت نہیں۔ تشہد میں نہیں سجدہ کان اذا جلس فی التشہد اذا تشہد، جب تشہد میں بیٹھتے تو اپنی انگلی سے آپ اشارہ کرتے، اور سنن کی روایت ہے کہ انگلی کو حرکت دیتی، لہذا دو سجدے کے درمیان ہاتھ جیسے گھٹنے پر رہتا ہے ویسے ہی رہے گا، اور دعا بغیر انگلیوں کو حرکت دیے ہوئے پڑھی جائے گی۔ اعتکاف بیٹھنے والے مسجد میں کب آئیں اور اپنی جگہ پر کس وقت بیٹھیں؟ دو حدیث ہے اس سلسلے میں، اعتکاف میں بیٹھنے کے سلسلے میں۔ معتکف میں خاص مخصوص جگہ جو گھیر کر بنائی جاتی ہے معتکف کے لیے تاکہ اس کی توجہ ادھر ادھر نہ بٹے، بلکہ وہ اپنے معتکف میں یکسوئی کے ساتھ بیٹھے، تو یہ نشست اس کی فجر کے بعد ہونی چاہیے، 21 کی صبح فجر کی نماز کے بعد۔ 20 رمضان گزارنے کے بعد 21ویں تاریخ کو فجر کی نماز کے بعد آدمی اپنے معتکف میں چلا جائے، یہی بہتر ہے۔ ویسے ایک روایت ہے کہ تاریخ چونکہ بدلتی ہے رات سے ہی مغرب کے بعد سے، لہذا مغرب کے بعد آدمی مسجد کے اندر رہے، 21ویں کی شب میں مسجد کے اندر، پوری مسجد میں جہاں چاہے رات گزارے، اور معتکف میں 21 کی صبح میں جا کے بیٹھ جائے۔ ایسا کرنے سے دونوں حدیث پر حضرت عائشہ اور حضرت عبداللہ بن عمر کی روایتوں میں تطبیق کی شکل علماء نے نکالی ہے کہ 21ویں کی شب میں مغرب کے بعد مسجد کے اندر داخل ہو جائے، اور معتکف میں 21 کی صبح فجر کی نماز کے بعد الون ہو جائے، اکیلا ہو جائے، تخلیہ میں چلا جائے۔ جی، کیا عورتیں اعتکاف گھروں میں بیٹھ سکتی ہیں یا پھر مسجد میں ہی بیٹھیں؟ الحمدللہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا ہے وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، درہ حالے کہ تم مسجد میں ہو اعتکاف کی حالت میں، اپنی عورتوں سے مباشرت مت کرو، لپٹا چپٹی نہ کرو، دراں حالے کہ تم اعتکاف مسجد میں کر رہے ہو، تو پھر مساجد کی قید لگی ہوئی ہے، اس لیے اعتکاف گھروں میں جائز نہیں ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے خیمے بھی مسجد میں نصب کیے گئے تھے، ایک سال دیکھا دیکھی کئی خواتین نے، کئی ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن نے خیمہ لگایا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جذبہ ان کے ہاں، عورتوں کے اندر جو جذبہ پایا جاتا تھا، سوکن والا جذبہ، اس کی وجہ سے آپ نے اس سال اعتکاف نہیں کیا اور خیمے آپ نے اپنے اٹھوا لیے، تو دیکھا دیکھی ازواج نے بھی اپنے خیمے اٹھوا لیے۔ تو اگر جائز ہوتا تو تمام ازواج اپنے اپنے گھروں میں کرتی، ان کے خیمے مسجد کے اندر رہے، اور بعض سالوں میں ازواج نے اعتکاف بھی کیا ہے، ایک سال میں ایک خاتون کو اجازت دیا، پھر دوسری خاتون نے اجازت مانگا، اس طرح سے دیکھا تو اخبیہ کئی خیمے مسجد کے اندر تھے، تو آپ نے کہا ماں حاضر اخبیہ، کہا آپ کے ازواج کے، آپ نے کہا میں اس سال نہیں کرتا، آپ سمجھ گئے کہ یہ
नेकी के जज्बे से नहीं आ रही हैं। आल बिर्रा युरीदना, ये नेकी चाहती हैं, या शौकन का देखा देखिए ऐसा कर रही हैं, तो आपने छोड़ दी। तो मालूम हुआ कि इतकाफ़ मस्जिद के अंदर औरत को करना, अगर महफूज मकाम हो, डबल स्टोरी है मस्जिद में और औरतों का ब्लॉक अलग है, जैसे कि आपकी माशाल्लाह इस मस्जिद के अंदर है, उनका अगर मर्दों से इख्तलात ना हो, महफूज तरीक़े से हो, इस्तिंजा वगैरह सब उनका अलग हो, मर्दों से इख्तलात नहीं होता हो, और महफूज तरीक़े से कई औरतें अगर बैठें उसके अंदर, या महरम के साथ बैठें ऊपर के हिस्से में, तो इस तरीक़े से जायज़ है। और नहीं तो फ़र्ज़ अमल मुस्तहब है, एतकाफ़ का अमल मुस्तहब है, सुन्नत है, इसके लिए घरों को छोड़ना और मस्जिद में आना उनके लिए ज़रूरी नहीं, लेकिन अगर चाहें तो कर सकती हैं, बस ये है कि महफूज मकाम होना चाहिए या महरम के साथ बैठे, लेकिन बैठेंगी तो मस्जिद में बैठेंगी, घर में एतकाफ़ जायज़ है जी। जनाजा ले जाते वक्त कलमे तैयबा या कलमे शहादत पढ़ना कैसा है? इसकी कोई शरी हैसियत नहीं, क्या तरावीह में ख़त्म कुरान के बाद दुआ करना जायज़ है? ख़त्म कुरान की दुआ नहीं है, ये दुआ मशहूर है, लेकिन बाद सहाबा के आसार हैं कि जब वो कुरान मजीद ख़त्म करते थे तो अपने बीवी बाल बच्चों को बैठा कर, हज़रत अनस बिन मालिक का अमल है कि वो अपने बीवी बाल बच्चों को घर में बैठा करके उनके लिए दुआएँ करते थे तौफीक की खैर की। तो मस्जिद में ख़त्म कुरान की दुआ नहीं होनी चाहिए ताकि एक बिदत को रिवाज न मिले जी। क्या दीनी मदरसा में यतीम के नाम पर दिए हुए माल में दूसरी चीज़ों के लिए तसर्रुफ़ करना जायज़ है? दूसरी चीज़ों से क्या मुराद है? ज़कात का बहरहाल मसरफ है, अगर उसमें कोई मसरफ है ज़कात का तब तो जायज़ है। अगर कोई मुलाजिम फ़कीर मिसकीन उसके अंदर काम कर रहा है तो आप उसको फ़कीर मिसकीन के नाम पर आप दे सकते हैं, लेकिन जैसे बिल्डिंग बनाना है तो वो सब जायज़ नहीं है, इलेक्ट्रिक वगैरह के बल्ब हैं या उसकी वायरिंग वगैरह का काम है, तो वो सब रासुल माल से होना चाहिए, फ़कीर और मिस्किन पर खर्च करना है। अगर ये यतीम बच्चा घर का अपना मालदार है, बाप नहीं है लेकिन माल वाला है, हर यतीम थोड़ी गरीब होता है मिस्किन होता है, बाद यतीम होते हैं वालिद मर गए करोड़पति है, तो उसकी किफ़ालत करने वाले लोग हैं, वली है उसका, तो हर यतीम मोहताज नहीं होता है, जो यतीम हो या गैर यतीम हो, अगर वो फ़कीर और मिस्किन की तारीफ़ में आता है तो उसके अंदर दाखिल, वरना अगर उसके पास पैसा है प्रॉपर्टी है, अगरचे बाप का साया सर से उठ गया है, तो शफ़क़त का हाथ उसके सर पर देना चाहिए, यतीम के साथ मोहब्बत से पेश आना चाहिए, लेकिन उसके लिए ज़कात और सदका जायज़ नहीं है क्योंकि माशाल्लाह वो खुद ही अपने तौर पर बालदार है जी। बैंक में रहन पर रखे हुए सोने पर ज़कात है या नहीं? बैंक में किसी ने अपना सोना रहन रखा हुआ है जी, तो वो उसकी मालियत है, तो उसके ऊपर ज़कात लगेगा, वो तो जब चाहेगा रहन छोड़ा लेगा, वो तो उसकी चीज़ है, ज़कात वाजिब होगी उस पर। जब ज़कात किसी के ऊपर वाजिब हो जाए और उसके ऊपर किसी का कर्ज भी हो तो साल पुरने से पहले उसको कर्ज अदा कर देना चाहिए था, लेकिन अगर नहीं अदा किया और ज़कात का वक्त आ गया तो सिर्फ इस बुनियाद पर कि उस पर कर्ज आ रहा है इसकी वजह से ज़कात न दे, ऐसा जायज़ नहीं। अली ने कहा कि ज़कात देनी पड़ेगी, दैदुल्लाह हक़ बिल क़ज़ा, अल्लाह का कर्ज़ा अदायगी के ज़्यादा लायक है, इसलिए आप ज़कात दें। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने अपने वालिदैन के सामने सजदा किया, उस वक्त सजदा किस तरह का था या वो सजदा जायज़ था? सजदा जायज़ था, सजदा तहज़ीबी था, इसी तरीक़े से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए फ़सजद अल-मलाइकतु कुल्लुहुम अजमाउन, तमाम फरिश्तों ने सजदा किया, सजदा जायज़ था। हमारे यहाँ शरीयत इस्लामिया में अल्हम्दुलिल्लाह किसी के लिए सजदा तहज़ीबी जायज़ नहीं है, इन्हें ना झुकना जायज़ नहीं है, रुकू और सजदा इबादत है जो सिर्फ अल्लाह का हक जी। इफ्तार किस तरह करें, किस वक्त पर करें? सूरज डूबते ही इफ्तार करना मसनून व मुस्तहब है, ला यज़ालु नासु बिखैरिन मा अज्जलुल फित्र, निशान फरमाया इज़ा अक़बला अल-लैलु मिन हुना, मशरिक़ की तरफ इशारा फरमाया जब रात इधर से आए, वह अदबरा नहारु मिन हुना,
اور سورج ادھر ڈوبے فقط افطر السائل، تو مزید تاخیر کرنا، تاریکی پھیلنے کا انتظار کرنا، جسم کے روئیں اور بال کو دیکھنا کہ وہ نظر تو نہیں آ رہا، اتنی تاخیر کرنا، یہ خیر سے بڑی بہت بڑے خیر سے محرومی کا ذریعہ ہے۔ لوگ ہمیشہ بھلائی میں رہیں گے جب تک افطار میں جلدی کریں گے، تو افطار میں جلدی کرنی چاہیے، اور افطار کے دسترخوان پر دیر تک بھی نہیں بیٹھنا چاہیے۔ افطار میں جلدی کرنے کا یہ بھی مطلب ہے کہ تھوڑی سی ضرورت پوری کرنے کے بعد آدمی نماز کے بعد آئے، اس کے بعد کھانے پینے کے لیے بیٹھے۔ بہت دیر تک افطار پر بیٹھنا اور بہت سی چیزوں سے لطف اندوز ہونا اور نماز میں تاخیر کرنا یا جماعت چھوڑ دینا، یہ عمل درست نہیں ہے۔ نظام الاوقات کس چیز کی؟ افطار کی نہیں، اب چونکہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، چونکہ اب آلات ایسے کچھ نصب ہیں اور سال بھر کے اندر ایک تجربہ ایسا ہو گیا ہے اور مشینوں کے ذریعے سے معلوم ہے کہ صاحب سورج اتنے بجے فلاں مہینے کے اندر، ہر مہینے میں، جون کے مہینے میں یا مئی کے مہینے میں مثال کے طور پر طلوع اور غروب کا یہ وقت ہے، اور یہ بالکل ٹیسٹڈ ہے، آلات سے مشینی دور میں ہم لوگ جی رہے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، الا یہ کہ اگر آپ کے تجربے سے یہ سمجھ میں آوے کہ جو ٹائم مقرر کیا جاتا ہے وہ قبل از وقت ہے یا بعد از وقت ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ حساب کیلکولیشن 100 سال کا ہے، 1000 سال کا آدمی حساب بنا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بس الا یہ کہ اگر وہ تجربے میں غلط ثابت ہو رہا ہے تو آپ اس کو کینسل کر سکتے ہیں۔ جی، کاروبار میں لگے ہوئے پیسے پر زکوٰۃ کا کیا حکم ہے؟ کاروبار میں لگے ہوئے پیسے ہیں کہ مطلب اگر آپ کے پاس کاروبار ہے، دکان ہے، ورک شاپ ہے، تو اگر دکان میں سامان ہے تو سامان کی جو قیمت ہے اس قیمت پر اگر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے تو زکوٰۃ ہوگی واجب۔ ورک شاپ اگر ہے، مشینیں ہیں آپ کے یہاں، 10 لاکھ کی مشین سے آپ کام کر رہے ہیں، تو مشینوں پر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، اس سے جو پیداوار ہوگی، اس سے جو آمدنی آئے گی، تو اس آمدنی کے اوپر سال گزرنے کے بعد زکوٰۃ واجب ہوگی۔ لیکن اگر سامان آپ بیچتے ہیں، خرید و فروخت کرتے ہیں، دکان ہے آپ کی جس کے اندر سامان ہے، تو اس سامان کی جو قیمت ہوگی زکوٰۃ کے وقت میں، اس پر واجب ہوگی زکوٰۃ۔ قرض حسنہ لیے ہوئے مال میں زکوٰۃ واجب ہوگی یا نہیں؟ اگر قرض حسنہ دیا ہے کسی ایسے شخص کو جو دہندہ ہے، نہ دہندہ نہیں ہے، جب چاہیں گے وہ دے دے گا آپ کو، تو اس کے اوپر آپ کی زکوٰۃ واجب ہے۔ لیکن اگر آپ نے کوئی قرض ایسے شخص کو دیا ہے جو معسر ہے، تنگ دست ہے، گنجائش مانگتا رہتا ہے، ہمیشہ سہولت مانگتا رہتا ہے، یا ہے مالدار لیکن ٹال مٹول کرتا ہے، دے نہیں رہا ہے، ایک مہینے کے قرض کو آج 5 سال ہو گیا دے نہیں رہا ہے، ٹال مٹول کر رہا ہے، جیسی کیفیت ہے، تو اس کے اوپر زکوٰۃ ابھی واجب نہیں ہے، جب مل جائے گا تو اس کے 1 سال کی زکوٰۃ لگے گی۔ لیکن اگر موسر پر ہے، مالدار پر ہے، جس کے لیے سہولت اللہ نے دی ہے، آپ خود چھوڑے ہوئے ہیں اس کے پاس، جب چاہیے گا مانگیے گا دے دے گا وہ، تو پھر آپ اس کو اپنے ہی پاس جمع شدہ رقم سمجھیے، اور اس کے اوپر زکوٰۃ آپ کے اوپر واجب ہوگی ہر سال۔ لیکن چونکہ تنگ دست کے پاس ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ نہ دے، معافی کی نوبت آ جائے، یا ہے مالدار آدمی لیکن ٹال مٹول کر رہا ہے، مانگنے کے باوجود بھی نہیں دے رہا ہے، معلوم نہیں وہ قرض ملے گا بھی کہ نہیں ملے گا، اگر ایسی نوبت ہو تو اس پر زکوٰۃ ابھی نہیں ہے، جب مل جائے گا تو 1 سال کی زکوٰۃ دے گی۔ 15 سال پہلے خریدی ہوئی زمین پر زکوٰۃ موجودہ رقم کے حساب سے دی جائے گی، یا اس وقت جب زمین خریدا تھا اس کے حساب سے؟ نہیں، بالکل بات ظاہر ہے، اگر زمین پراپرٹی ڈیلنگ کر رہے ہیں، آپ زمین لیتے ہیں بیچتے ہیں، لیتے ہیں بیچتے ہیں، کسی وجہ سے اگر آپ نہیں بیچ رہے ہیں، دام کے یا قیمت کے اضافے کا آپ کو انتظار ہے، تو ظاہر ہے کہ اگر اس وقت آپ زمین بیچیں گے تو اس وقت کی جو موجودہ قیمت ہوگی وہ آپ لیں گے، 15 سال پہلے کی قیمت تو نہیں لیں گے، تو لہٰذا زمین کی جو موجودہ قیمت ہوگی، بازار کا جو ویلو ہوگا، اس ویلو پر زکوٰۃ لگے گی۔ جی، فجر کی چھوٹی ہوئی سنت نماز کے فوراً بعد ادا کی جائے گی یا سورج نکلنے کے بعد؟ اختلاف مسئلے کے اندر، لیکن انشاءاللہ تعالی قضا نماز ہے، فجر کے بعد، فرض کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر چاہیں تو سورج کے نکلنے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ منافق کسے کہتے ہیں؟ تفصیلی جواب۔ منافق 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک منافق اعتقادی ہوتا ہے، جس کے عقیدے میں نفاق ہوتا ہے، دل میں کفر چھپائے ہوا ہے، زبان سے کلمہ پڑھتا ہے، یا تو اسلامی طاقت سے گھبرا کر، یا
مسلمانوں سے کچھ اس کو بینیفٹ لینا ہے، اسلامی حکومت سے کچھ بینیفٹ لینا ہے، فائدہ لینا ہے، تو اس اعتبار سے یا مسلمانوں کی طاقت بہت بلند ہو گئی ہے، مضبوط ہے، تو وہاں پر وہ جیسے کہ جنگ بدر میں مسلمانوں کو اللہ نے غلبہ نصیب فرمایا، تو جو مدینہ میں کفار مشرکین تھے عبداللہ بن ابی منافق کی قیادت میں مسلمان ہونے کا انہوں نے ڈونگ رچایا تاکہ مسلمانوں سے بھی فائدے حاصل ہوں، مسلمانوں کے بھی کی بھی زد ہم پر نہ پڑے، اور مشرکین سے تو دل سے ملے ہوئے تھے ہی، یہود و نصارہ سے، یہود سے، مدینہ میں تو یہود تھے، تو یہ صورت ہوتی ہے نفاق کی۔ جب اسلام دبنگ ہو اور آدمی مسلمان دل سے نہ ہونا چاہتا ہو تو خطرات سے بچنے کے لیے یا مسلمانوں کی ضرب اور زد سے بچنے کے لیے کلمہ پڑھ لیتا ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ اعتقادی منافق ہے کہ دل میں کفر چھپائے ہوا ہے، اللہ رسول سے، اسلام سے عداوت ہے، زبان سے صرف کلمہ پڑھتا ہے، یہودیوں کے پاس یہودیوں جیسی باتیں کرتا ہے، مشرکین سے ملا ہوا ہے، اسلام کے خلاف کر و فر کرتا ہے، تو یہ آدمی چھپا ہوا دشمن ہے جو کھلے ہوئے مشرک سے زیادہ خطرناک ہے، اور اسی لیے اس کو کہا گیا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، نہایت نچلی کھائی میں جہنم کی ہوں گی، والعیاذ باللہ۔ جو جنگ بدر کے بعد مدینہ میں پیدا ہوئے تھے، اور ایک نفاق ہوتا ہے عملی، ہے تو مسلمان الحمدللہ، دل میں کفر نہیں ہے، اللہ رسول سے محبت ہے، لیکن منافقوں جیسی صفت ہے، جب بولے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، جب کسی سے جھگڑے تو گالی گلوچ پر آمادہ ہو جائے، جب کبھی اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کر جائے، تو ان میں سے اگر کوئی ایک صفت اس کے اندر پائی جاتی ہے تو نفاق کی علامت پائی گئی، اور اگر تمام علامتیں پائی جائیں تو سمجھو کانا منافقاً خالصاً، ایک دم مکمل منافق ہے، یعنی اب اس کے اور کفر کی سرحد میں قدم ڈالنے میں کوئی بہت تاخیر نہیں ہے۔ جب چاروں صفت منافق کی پائی گئی تو اب عجب نہیں کہ وہ کفر کا بھی کام کر لے۔ کانا منافقاً خالصاً کا یہ مطلب ہوا کہ خالص منافق ہے، یعنی اب خطرہ ہے کہ وہ واقعی اعتقادی منافق بھی ہو جائے اور کفر کی سرحد میں قدم ڈال دے۔ یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ جب تک کافر نہیں ہوگا یا دل میں کفر نہیں چھپائے گا اس وقت تک وہ کافر ہو جائے گا، نہیں، یہ سب اعمال ہیں، عادات ہیں، لہذا منافق خالص کا مطلب یہ ہوا کہ اب اس کے اور کفر کے درمیان بہت دوری نہیں رہ گئی، اس لیے ان صفات سے بچنا چاہیے، مضمون صفات۔ انٹرنیٹ کا بزنس جائز ہے یا نہیں، دلیل سے واضح فرمائیں۔ اب یہ بیع و شراء کے اصول ہیں، ضابطہ اگر شریعت کا ہے، غرر نہیں ہے، دھوکہ نہیں ہے، ڈیلنگ اگر انٹرنیٹ کے ذریعے صحیح ہو رہی ہے، اس میں خدا اور دھوکہ نہیں ہو رہا ہے، وہ چونکہ مشینی چیز ہے، میں اس کو استعمال نہیں کرتا ہوں، میں اس کی تفصیل نہیں جانتا ہوں، اس لیے جو حضرات جانتے ہیں اگر دیکھیں کہ اس میں چیٹنگ نہیں ہو رہی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں، دونوں فریق سامنے ہیں، دیکھ رہے ہیں، گفتگو ہو رہی ہے، جو آپ ٹائپ کر رہے ہیں وہ وہاں جا رہا ہے، وہ جو ٹائپ کر رہا ہے وہ وہاں آ رہا ہے، تو اگر کسی طرح کا خدا اور دھوکہ اس کے اندر نہیں ہے تو تجارت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ نقد بھی تجارت جائز ہے اور ادھار بھی جائز ہے۔ جی نہیں، وہ ایک الگ چیز ہوئی، فحش چیز دیکھنا جائز نہیں ہے، انٹرنیٹ کے ذریعے تجارت کرنے کا جہاں تک مطلب ہے، اگر اس میں غرر اور خدا اور دھوکہ نہ ہو، چیٹنگ نہ ہو، تو اس میں تجارت کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، ایجاب اور قبول اس کے ذریعے ہو سکتا ہے، بیع و شراء اس کے ذریعے ہو سکتا ہے، ڈیلنگ اس کے ذریعے ہو سکتی ہے، جیسے آپ موبائل کے ذریعے ڈیلنگ کرتے ہیں، کسی کارخانے کو آپ خبر کرتے ہیں کہ بھئی اتنا سامان ہمارے پاس بھیج دیجیے، وہ کہتا ہے آپ اتنا ایڈوانس بھیج دیجیے، آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے کل تمہارے اکاؤنٹ میں پیسہ ٹرانسفر ہو جائے گا، ساری گفتگو آپ کی دور ہو کر کے موبائل سے ہو رہی ہے، اگر آپ نے اتنے پیسے ایڈوانس اس کے اکاؤنٹ میں ڈال دیے وہ آپ کے پاس سامان بھیج دے گا، بلٹی بھیج دے گا، جب سامان آپ کے پاس پہنچ جائے گا پھر آپ اس کے باقی پیسے واپس کر دینا، تو اس طریقہ سے جو ڈیلنگ آپ اس کے ذریعے کر رہے ہیں اگر وہ ڈیلنگ انٹرنیٹ کے ذریعے ہو رہی ہے، کہیں دھوکہ فریب نہیں ہے، تو اس سے کوئی حرج نہیں ہے۔ باقی اس کا جو آپ فرما رہے ہیں استعمال غلط ہوتا ہے، انٹرنیٹ کے اوپر چیٹنگ کرتے ہیں غلط طریقے سے، تو وہ سب چیزیں اسلام میں ناجائز ہیں، اللہ رب العالمین کا جس کے دل میں خوف ہوگا یہ یقین ان چیزوں سے پرہیز کرے گا۔ جی اگر کسی مسجد میں 20 رکعت تراویح ہوتی ہو اور قریب کسی مسجد میں 11 رکعت کا انتظام نہ ہو تو کتنی رکعت پڑھی جائے؟
कभी कभार 20 रकत पढ़ लेने में कोई हर्ज नहीं है मिम्बाबिल जवाज, लेकिन यह कि इसका खुगर और आदि नहीं होना चाहिए। तो आदमी मसनून रकात पढ़ करके वापस आ जाए या फिर अपने घर में नमाज पढ़े, अगर कुरान मजीद उसको याद हो तो अपने घर में नमाज पढ़े, या तकलीफ करके किसी दूसरी मस्जिद में जाए जहाँ सुन्नत की तादाद के मुताबिक नमाज हो रही है। लेकिन अगर कभी कभार कोई 13 पढ़ ले, कोई 15 पढ़ ले, कभी 20 पढ़ ले तो जायज़ है, लेकिन उसको मसनून तादाद समझ के ना पढ़े या हमेशा इसका इंतज़ाम ना करे। जी वबिल्लाहि तौफीक। और हाजरीन में से किसी को कोई ज़बानी सवाल हो? जी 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 मोज़े पहन करके नमाज जायज़ है, बशर्ते के मोज़ा पहना गया हो, पाँव पाक रहा हो, मुकम्मल वज़ू करने के बाद, दोनों पाँव धोने के बाद मोज़ा पहन लिया गया हो, और वज़ू करने के वक्त में जब इस्तिंजा वगैरह किया जा रहा हो तो फिर मोज़े पर मसह किया जाता हो तो जायज़ है। या कोई आदमी हर वक्त वज़ू करे, मोज़ा उतार दे, फिर पाँव धोए और फिर मोज़ा पहन के चलाए तो भी जायज़ है, बशर्ते के मोज़ा पाक हो। जी ऊपर से उंगलियों के सिरे से ऊपर आना है, ऊपरी हिस्से पर नीचे से ऊपर को आना है। जी अल्लाह सुब्हान तआला ने हुक्म दिया था तो जायज़ था, अल्लाह के हुक्म से ही हुआ ना, तो ये तो कहा कि शरीयत के अंदर था। अगली शरीयतों के अंदर ये बात थी कि ताज़ीबी सजदा जायज़ है, और शरीयत तो जाहिर है कि अल्लाह ताला की ही उतारी होती है ना, तो इसलिए जायज़ था, हमारी शरीयत में नहीं है ऐसा हुक्म। जी नवाकिज़ इस्लाम ऐसी चीज़ जिससे इस्लाम से आप खारिज हो जाए, जैसे नवाकिज़ वज़ू है, रिया खारिज हो जाए, सवीलैन से पेशाब पखाने के रास्ते से कोई चीज़ निकल जाए तो उससे वज़ू टूट जाता है, वैसे ही कुछ करना जैसे अल्लाह के साथ शिर्क करना, इबादत को गैरुल्लाह के लिए जायज़ रखना, मुर्दों का वसीला पकड़ना, इसी तरीके से सहर करना, अल्लाह रसूल को गाली देना, इस्लाम के अलावा किसी दूसरी शरीयत के ऊपर फित करना, इतनी ज़्यादा जहालत के आदमी को यह भी ना मालूम हो कलमा मुसलमान होकर पढ़ रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह लेकिन उसका माना नहीं जानता, इस्लाम में फ़राइज़ क्या वो भी नहीं जानता, कलमे का माना नहीं जानता, मल्लम यरफा बेजाले करा, कभी उसने कोई इस्लामी तालीम पर तवज्जो ही नहीं दी, सिर्फ नाम का मुसलमान है, गोश्त खाने वाला मुसलमान। तो ये सब नवाकिज़ इस्लाम है, इसके अलावा भी और कोई काम इर्तदाद का जिससे आदमी मुर्तद हो जाए, किसी शरीयत का किसी हुक्म का इनकार कर दे, तो बहुत ज़्यादा हैं तफसीलात उसके अंदर, 400 शक्लें उलमा ने इर्तदाद की लिखी हैं फुकहा ने, लेकिन मोटी मोटी चीज़ें जो इमाम शेख इस्लाम मुजद्दुद्दावा इमाम मोहम्मद बिन सुलेमान तमीमी रहमतुल्लाह ने लिखा है वो 10 चीज़ें नवाकिज़ इस्लाम की लिखी हैं। ये दौरान एतकाफ अगर औरत को हैज आ जाए तो क्या करेगी? एतकाफ उसका टूट जाएगा क्योंकि हैज के बाद वो मस्जिद में बैठ नहीं सकती, उसको उसी वक्त मस्जिद खाली करना होगा। अगर चाहे तो अपने एतकाफ़ की वो बाद में कज़ा कर ले, चाहे तो ना कज़ा करे, कज़ा ज़रूरी नहीं है। कोई भी मुस्तहब अमल या सुन्नत अमल शुरू कर देने के बाद अगर आदमी मुकम्मल करने से पहले किसी वजह से उसको तोड़ देता है तो उसकी कज़ा वाजिब नहीं है, जैसे वो पहले मुस्तहब और मसनून अमल था वो बाद में भी उसके लिए कज़ा मसनून और मुस्तहब अमल ही रहेगा, तो कज़ा वाजिब नहीं है उसके ऊपर, वो चाहेंगे तो कर लेंगे बकिया अय्याम की, और नहीं तो फिर कोई हर्ज नहीं, लेकिन मस्जिद में रुक नहीं सकती, हैज आने के बाद मस्जिद खाली करना पड़ेगा। फोन में कुरान रख सकते हैं कोई हर्ज नहीं, और उसको लेकर के लैट्रिन बाथरूम में भी जा सकते हैं कोई हर्ज, क्योंकि इसके ऊपर मुसहफ का कुरान का इतला नहीं। घर बनाने के लिए आपने अगर जमीन लिया है तो उसमें ज़कात नहीं है, अलबत्ता वो रकम जो आपने ज़मीन में लगाई थी उस रकम की ज़कात आपने निकाली है कि नहीं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो उसकी ज़कात अगर आपने निकाल दी है और बिल्डिंग आपने खरीद ज़मीन खरीदी है और उसमें मकान बनाना आप चाहते हैं, बेचने खरीदने की नीयत से नहीं लिया है कि अगर कुछ कीमत 10 लाख की ज़मीन है अगर कल को 12 लाख मिल जाएगा तो बेच देंगे, और फिर 12 लाख से दूसरी ज़मीन खरीद करके 15 लाख मुनाफा आएगा तो बेच देंगे, ये प्रॉपर्टी डीलिंग अलग चीज़ हुई। आपने अपनी ज़रूरत के वास्ते एक कितना अर्जी लेकर के छोड़ा हुआ है, आज नहीं 10 साल के बाद 5 साल के बाद अल्लाह जब हमको पैसा देगा तो इसमें मजलिस बनाएंगे, उसके ऊपर कोई ज़कात वाजिब आपके लिए नहीं। जी पढ़ सकते हैं ना, फजर की नमाज के बाद पढ़ सकते हैं।
फजर की नमाज आपकी छूट गई है तो पहले आप सुन्नत पढ़ लीजिए, उसके बाद फर्ज पढ़िए। हाँ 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 है ना, कर सकते हैं, रहन डाल सकते हैं लेकिन बगैर सूद के। सूद पर रहन लेना जायज नहीं है। रहन सूद पर रखना, गिरवी रखने का देखिए किसी से आपने पैसा इंटरेस्ट पर लिया है लेकिन वो रहन ले रहा है जरे जमानत के तौर पर, जरे जमानत के तौर पर वो पैसा आपसे ले रहा है या आप से सोना ले रहा है, तो ये जायज़ नहीं है। सूद तो लेना ही जायज़ नहीं है। आप वो सामान भेज दीजिए, सोना भेज दीजिए, अपनी ज़रूरत पूरी कीजिए। लेकिन आप किसी से 10,000 रुपये ले रहे हैं और आप उसको दे रहे हैं और उसके ऊपर वो इंटरेस्ट लेगा, इंटरेस्ट दीजिएगा तो आप माले मरहून को गिरवी रखे हुए सामान को लेकर आइएगा, जैसे कि आम तरीके से होता है रहन का मामला, वो जायज़ नहीं है, तो हराम मामला है। अगर किसी तरीके से कोई कर्ज कहीं से आपको नहीं मिल सकता हो तो आप अपने अपनी शय बेच कर अपनी ज़रूरत पूरी करिए। जी कोई सवाल आया आपके पास? क्या मेराज के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह अल्लाह ताला के सामने बैठे और अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात कहे जैसा हम नमाज में तशहुद में बैठे? ऐसा नहीं है, ये गलत है मसला कि बैठे और तहियात पढ़ा और सुना, ऐसा कुछ नहीं है। बस उलमा का इख्तलाफ इस बात में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगु अल्लाह पाक से हुई है कि नहीं। तो सलफ का दो नज़रिया है कि डायरेक्ट बगैर जिब्रील के वास्ते से अल्लाह ने वही की है अपने बंदे को, खास के नमाज की फर्जियत के सिलसिले में जो बार बार आपका आना जाना हुआ है तो आपने अल्लाह ताला से तख़फीफ़ मांगी है यहाँ तक कि पांच वक्त की नमाज रह गई। फनादा मुनादिन, एक पुकारने वाले ने पुकारा, कद अमज़ई तो फरीज़ती, मैंने अपना फ़र्ज जारी किया, हे खमसुन व हे खमसुन, पांच वक्त पढ़ोगे 50 वक्त का सवाब पाओगे, ये कहने वाला रब्बुल आलमीन है। अमज़ई तो फरीज़ती वही मुतकल्लिम का सवाल, फ़र्ज़ तो अल्लाह का फ़र्ज़ था तो इसलिए मेरा फरीज़ा, मैंने अपना फ़र्ज नाफिज़ किया, वह अल्लाह ताला हो सकता है। बादल ने कहा नहीं कि यहाँ भी ऑन बिहाफ अल्लाह सुभान व तआला जिब्रील के ज़रिए गुफ्तगु हुई है, लेकिन इंशाअल्लाह राज़े कौल ये है कि आपने अल्लाह ताला को नहीं देखा है। देखने के सिलसिले में राज़े कौल यही है कि आपने नहीं देखा है, और बाद रिवायत में आता है कि देखा है तो दिल की आँख से देखा है, यानी उसकी कुदरत को, उसके आसार कुदरत को देखा है, उसके अजीम जलाल को और कुदरत को देखा है, जो कुदरत की निशानियाँ फैली हुई थी वो देखा है, दिल की आंखों से देखा, यानी ईमान और यकीन में इजाफा हुआ है, लेकिन सर की आंखों से बाकायदा देखना ये नहीं हुआ है। ये मोमिनीन के लिए अल्लाह ताला की रुयत खास है क़यामत के। क्या एतकाफ 25 रमज़ान से कर सकते हैं? कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। एक रोज़ का भी एतकाफ हो सकता है, कई घंटे का हो सकता है, एक शब का हो सकता है, लेकिन मसनून एतकाफ रमज़ान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 दिन का किया है। जी इधर से कोई आवाज़ नहीं? नहीं जायज़ है। जो सामान आपके पास ना हो उसकी बेजायज़, वला तबे माली से इंदक, जो चीज़ आपके पास ना हो उसकी बेजायज़ नहीं है। किसी शय पर मुनाफा लेने का हक तभी होता है जब आदमी घाटा सहने की पोजीशन में भी हो, और ये तभी होता है जब आदमी पहले मार्केट से परचेज करके अपने पास ले आए, हो सकता है रास्ते में सामान टूट जाए, हो सकता है दुकान में माल का नुकसान हो जाए, तो जब आप इस पोजीशन में आ गए कि माल आपके कस्टडी में आ गया, आपकी दुकान में आ गया, आपके मकान में आ गया, अब आप घाटे के भी शिकार हो सकते हैं, तब ऐसी सूरत में अगर आप उसको बेचते हैं मुनाफे पे तो जायज़ होता है। लेकिन आपने ऑर्डर लिया, ऑर्डर कहीं से सप्लाई कर दिया, जिस वक्त आपने ऑर्डर लिया मुनाफा लिया तो उस वक्त आपके पास सामान नहीं था, गोया कि आपने रुपए पर सूद लिया। 2,000 का सेट है, आपने उसको 2,200 रुपये में बेचा, तो इस तरीके से आपने 2,000 रुपया लगाया और लिया करके उसको दे दिया 2,200 रुपये। तो पहले आप सामान अपने पास रखिए, उसके बाद तिजारत कीजिए। माल दिखाकर, सैंपल दिखाकर खरीदारों को तैयार कर लेना, उनसे पैसे ले लेना और फिर उनको सप्लाई दे देना, या ये है कि साहब दुकानदार के पास भेज देना कि आप जाइए, आप अपने सामान की डिलीवरी फलां जगह से ले लीजिए, मैंने उनको कह दिया है, आप जाइएगा, हमको टेलीफोन कीजिएगा, मैं बात करूँगा, वहाँ से आपको सामान मिल जाएगा, कीमत यहाँ लिया, सामान की डिलीवरी कहीं और दिलवाया। तो बहरहाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वला तबे मालिस इंदक, या आदमी कोई सामान भी अगर ख़रीदे तो उस जगह ना बेचे जब तक कि उसको अपनी कस्टडी में ना ले लें, अपने दुकान, अपने मकान, अपने स्टोर में ले जब तक ना लेकर आए उस वक्त तक नहीं। मान लीजिए कि आपने किसी बड़ी दुकानदार के यहाँ बेचा है और उसी दुकान पर कोई दूसरा आदमी
आ गया, उसने कहा ये सामान मुझे दे दीजिए, तो आप उसकी दुकान पर अपना सामान भी नहीं बेच सकते। हत्ता यहूद हत्तजारो इला रिहारेन, जब तक के ताजिर उसको अपने कस्टडी में न ले आए, अपने सामान अपनी दुकान अपने मकान में न ले आए। जी जी जब जब रकम बेचेंगे तो उस पर ज़कात लगेगी, जब बेचेंगे तब लगेगी, क्योंकि लेने के वक्त में आपका ये इरादा नहीं था और अब भी आपका ये इरादा नहीं है कि आप प्रॉपर्टी डीलिंग कर रहे हैं। आप उसको बेच दीजिए, उसके बाद उस रकम के ऊपर एक साल की ज़कात दीजिए, फिर आप प्रॉपर्टी लीजिए, फिर बेचिए, फिर लीजिए, वो शक्ल दूसरी होती है। आपने लिया था मकान की नीयत से, 10 साल आपका नहीं मकान बन सका, अब आपको पैसे की ज़रूरत पड़ रही है तो आप उसको बेचना चाह रहे हैं, तो आप उसको बेच दीजिए, आप उस रकम की ज़कात ऑलरेडी दे चुके हैं, लिहाजा आप जब बेचेंगे 10 करोड़ आएगा आपके पास, उस पर ज़कात नहीं होगी। फिर जब उस 10 करोड़ को अगर आप इन्वेस्ट नहीं करते हैं, अगले साल तक वो पैसा आपके पास रहेगा, उस पर ज़कात वाजिब होगी। कर्ज वजह नहीं होगा, कर्ज को अगर अदा करना हो तो सोना बेचकर कर्ज अदा कर दीजिए, ताकि वो माल साल पुरते पुरते आपके पास न रहे। लेकिन सिर्फ ज़कात को टालने के लिए आप उसमें से उसको वजह कर रहे हैं, 100 ग्राम में से 40 ग्राम आप कर्ज वजह कर रहे हैं और उसकी ज़कात नहीं दे रहे हैं, तो ये शिकल नहीं होगी। आप साल पुरने से पहले सोने को काट करके हटा दीजिए, गिरवी छोड़ा लीजिए, उसको बेच करके जितना महाजन का आप कर्ज लिए हुए हैं, किसी शख्स का कर्ज लिए हुए हैं, उस कर्ज को दे दीजिए, उसके बाद आपके पास जो सोना बचता है वो निसाब को नहीं पहुंच रहा है, आप पर ज़कात वाजिब नहीं होगी। इस बात का, इस सवाल का जवाब तो पहले आ चुका है। जी जायज है, अगर जनाजे के उसको दफनाना नहीं चाहिए, मगर ये कि कुछ लोग अगर ऐसे हों, जी इल्म असहाबुल इल्म असहाबुल फजल, बड़े उलमा कुछ ऐसे हों जिनके जनाजा न पढ़ने से नसीहत हासिल होगी लोगों को, तो ऐसे लोगों को जनाजा नहीं पढ़ना चाहिए, ताकि लोग खुदकुशी से बचें, हराम मौत है ये। लेकिन अगर कोई ऐसा आदमी नहीं है तो पढ़ देना चाहिए सब। एक शख्स ने नबी के ज़माने में खुदकुशी की, आपने कहा सल्लू अला अखीकुम, अपने भाई पर नमाज़ पढ़ो, सल्लू अला साहिबेकुम, अपने साथी पर जाकर नमाज़ पढ़ो, अम्मा आना फला व सली, मैं नमाज़ नहीं पढ़ूँगा। अब उस ज़माने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर किसी पर जनाजा ना पढ़ें, किसी के लिए दुआएं मगफरत ना करें, तो ये बहुत बड़ा ताज़ियाना होता था, बहुत बड़ी सज़ा होती थी उसके लिए। तो इस तरीक़े से आदमी आगे के लिए सोचने पर मजबूर होता था कि हम अगर खुदकुशी करते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जनाजा हमको नहीं मिलेगा। तो अगर इस तरह का कोई बड़ा आलिम हो, साहिब हैसियत साहिब इज़्ज़त आदमी हो, साहिब फ़ज़ल हो, तो उसको नहीं पढ़ना चाहिए, लेकिन आम मोमिनीन को जनाजा पढ़ करके उसको दफनाना चाहिए। जी रूह सबकी फरिश्ते ही निकालते हैं, रूह सबकी फरिश्ते ही निकालते हैं, लेकिन जानवरों पर हिसाबो किताब नहीं है। बस वो माल जिसकी ज़कात न दी गई हो, वो माल क़यामत के दिन लाया जाएगा और माने ज़कात ज़कात न देने वाले की सज़ा हो जाएगी, उसके बाद फिर वो मिट्टी हो जाएगी। जी शराब की, शराब पीकर तलाक दिए, अगर दिमाग हाजिर नहीं था, क्या बोले मुझसे, क्या कोई जुमला निकला, वो आपको याद नहीं है, इस कदर आपकी अक्ल आपसे रुख्सत हो चुकी थी, नऊज़ुबिल्लाह, तब तो तलाक वाकई नहीं हुई। लेकिन शराब तो पिए हुआ है, नशे में तो है, लेकिन जो बोल रहा है वो उसको याद है, सुबह पूछा उससे कि तुमने भी वहाँ तलाक दिया, तो ऐसी सूरत में उसकी तलाक वाकई होगी। लेकिन ये अलग बात है कि एक दफ़ा 3 तलाक बोला है, जो एक अमल हराम है, बिदत का अमल है, तो इंशाअल्लाह ताला एक तलाक वाक़ हो गया बड़े। लेकिन अगर नशे में इतना धुत है कि क्या कुछ ज़बान से उसके निकला वो उसको बिल्कुल मालूम नहीं, सुबह होकर किसी ने कहा कि तुमने रात अपनी बीवी को तलाक दिया, शराब, कहा बिल्कुल नहीं, वल्लाह मुझे याद नहीं है, मैंने ऐसा जुमला मैं ज़बान से निकाल ही नहीं सकता हूँ। अगर इस कदर नशे में धुत था कि क्या कुछ बोला उसको याद नहीं है, तो उसका कोई तसरुफ काबिल एतबार नहीं होगा, उसकी बीवी पर एक तलाक भी वाक़ नहीं होगी। लेकिन अगर याद है जो कुछ उसने कहा है रात में, अगरचे शराब पिए हुआ था, लेकिन दिमाग ठिकाने था अभी, तो उसकी तलाक वाक़ हो जाएगी।
खुला वाली औरत भी कर सकती है दोबारा, इद्दत गुजरने के बाद, खुला की इद्दत है एक हैज, उसके बाद अगर दोबारा चाहे मर्द उसको पैगाम निकाह देना और औरत राज़ी हो और दोनों जिस वजह से जुदा हुए हैं अगर वो वजह नहीं रह गई है और इंशाल्लाह आइंदा चल कर के दोनों अच्छी तरीक़े से हुस्न मुआशरत के साथ ज़िंदगी बसर करेंगे तो नए महर के साथ लड़की की रजामंदी से, उसके वली की इजाज़त से, दो गवाहों की मौजूदगी में, जैसे पहले शादी एट फर्स्ट होती है बिल्कुल उन्हीं तमाम शरायत के साथ, वो मर्द दूसरी मरतबा उससे शादी कर सकता है, कोई कफ़ारा नहीं। जी कहाँ, अच्छा रुकू और सजदे में ये तकबीर, तकबीर इंतकाल कहलाती है, क़याम से रुकू में जा रहे हैं और रुकू से सजदे में जा रहे हैं, मुंतकिल हो रहे हैं, तो इसका नाम है तकबीर इंतकाल, चेंजिंग, तकबीर फॉर चेंजिंग, एक रुकन से दूसरे रुकन में जा रहे हैं, तो इसका तकाजा ये है कि मुंतकली के साथ तकबीर कहनी चाहिए। कुछ लोगों की आदत होती है कि एकदम सजदे में चले गए तो तकबीर कहते हैं, नहीं वो सजदे की तकबीर नहीं है, वो तकबीर इंतकाल है, मुंतकली के साथ जाना चाहिए। और हम अगर इमाम के पीछे हों तो इमाम के झुकते हुए या सिर्फ तकबीर सुन के ना जाए, हमारी जिम्मेदारी है कि देखें जब इमाम ने पेशानी ज़मीन पर टेक दी तो जाना चाहिए। तो ये बाज़ लोगों की होती है कि साहब वो बिल्कुल रुकू में चले गए तो अल्लाह हुक्म है, सजदे में चले गए या बिल्कुल सजदे में जाने के करीब हैं, अब एक बाली जगह बाकी रह गई है तो अब वहां से अल्लाह ऊपर कह रहे, तो ऐसा दुरुस्त नहीं, वो तकबीर इंतकाल है। जब आप क़याम से झुक रहे हो सजदे के लिए जा रहे हो तो उस वक्त तकबीर कीजिए और लंबी कीजिए, लंबी उसको खींचिए, अल्लाहु अकबर, ऐसा करता हुए आप कि सजदे में जाकर आपकी तकबीर खत्म हो, ये नहीं कि साहब अभी झुके नहीं है तकबीर खत्म हो गई, तकबीर फिर रुकू, तकबीर फिर सजूद, यानी रुकू की तकबीर क़याम से चले तो रुकू तक पहुंचने में हमारी तकबीर हमारे साथ रहे, जब सजदा को झुके तो झुकते हुए तकबीर कहें और वो तकबीर इतनी लंबी हो उसमें इतना खिंचाव हो कि वो सजदे में जाकर के खत्म होए, लेकिन मुंतकली के वक्त शुरू करें, ये नहीं कि साहब खड़े हैं तही जब ही कर दिया सजदे की तकबीर, या बिल्कुल सर को सजदे में डाल दिया तब तकबीर किया, या एक बालिश सब बाकी रहा है झुकने के लिए तो अब कह रहे हैं, तो बेअतदाली हो रही है। हमने भी कुछ महसूस किया इसको कि बिल्कुल हम चले गए अब आप सर को देखेंगे तो अब अल्लाह होकर कह रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि लोग साथ जाते हैं या बाद में जाते हैं या पहले चले जाते हैं, उनको मना कीजिए कि अगली सब जो इमाम के दाएं बाएं हैं वो देख करके कि वो सजदा ना करे, ला तस्जुदू हत्ता यस्जुदा, तुम लोग सजदा ना करो जब तक कि देखना लो कि इमाम ने पेशानी ज़मीन पर डाली है, और दूसरी सब वाला पहली सब को फॉलो करे, और इस तरीक़े से हर पिछली सब वाला अपने से अगली सब को फॉलो करे। तो हमारे बाज़ अइम्मा ये समझते हैं कि अगर अल्लाह को हमने जल्दी कह दिया तो ये लोग हमसे पहले चले जाएंगे, अब फिर वो बड़े आराम से उतर रहे हैं सजदे में, सीधा जाइए, अब उतरे फिर बैठ गए एक मिनट के लिए आधे मिनट के लिए, फिर तशरीफ ले गए, उससे पहले दूसरा पहले तशरीफ ले जा चुका है, माइक वगैरह के वैसे जरा सा ज्यादा डिस्टर्ब रहता है, थोड़ा माइक को किनारे कर दीजिए, और माइक को आजकल इसमें लगा हुआ होता है, तो आप जब देखिए कि आधा हिस्सा झुक गया तो तकबीर शुरू कीजिए और एकदम सीधे स्ट्रेट चलते चलाइए आइए सजदे के अंदर, दो स्लेब में थ्री स्लेब में जा रहे हैं रुक रुक के जब तक तो आदमी सजदे में उतर जाता। जी चलिए, वबिल्लाहि तौफीक, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बारक अला नबीना मोहम्मद वाली।